टूनपुर गांव में एक दिन बहुत भागम दौड़ मच जाती है। सारी चिड़िया अपने अपने घर में छिपने लगती। अपने घर में अपने बच्चों के साथ वो छिप जाती। उस दुखद घटना से परेशान होकर रानो चिड़िया इंसानों की दुनिया में आती और वहाँ आके वो सुंदरी दादी माँ को पाती है। सुंदरी दादी माँ से वो अपनी सारी दिक्कत बताती। दादी माँ उसकी बात समझ जाती। गांव वाले वहाँ पे आ जाते हैं। दादी माँ उन लोगों से कहती, देखो बच्चों, ये चिड़िया रानी मुझसे कुछ अपनी दिक्कत बताने आई थी। तभी गांव वाले पूछते कि हाँ दादी माँ, आप बताइए कैसा दिक्कत, हम लोग आपकी मदद करेंगे और इस चिड़िया रानी की भी। दादी माँ उन गांव वालों से कहती, बच्चों, ये बहुत ही गंभीर समस्या है, हमें इनकी मदद करनी चाहिए। ये बेचारे, इनके पास कोई सहारा नहीं है। बहुत मुश्किल में पड़ के ये मेरे पास आई है, क्यों ना हम लोग इनकी सहायता करें। सारे गांव वाले पूछते हैं, दादी माँ बात तो बताइए कि बात क्या है, तभी तो हम लोग इसकी सहायता कर पाएंगे। दादी माँ उनसे कहती, इनके गांव में कुछ ऐसी आश्चर्यजनक घटना हुई है जो मैं अभी रात में नहीं बता सकती, क्योंकि यहाँ सोई भूत और आत्मा जग जाएंगी। सारे गांव वाले सुबह होने का इंतज़ार करते हैं। अगले दिन जब सुबह होती, सब लोग अपने अपने घर का काम कर जल्दी जल्दी सुंदरी दादी माँ के घर के पास निकल जाते हैं कल रात की बात जानने के लिए। तभी सुंदरी उन लोगों को अपने घर के पास इकट्ठा करती और सबसे अपनी बातें बताती। ये कहती कि कैसे टूनपुर गांव में 2 कौवा और चिड़िया पत्थर बने खड़े हुए हैं। उन्हें किसी भूतिया आत्मा ने अपनी शक्ति से पत्थर बना दिया है, तो हमें इन चिड़िया लोगों की मदद करनी चाहिए। सारे गांव वाले झट से तैयार हो जाते हैं और कहते, दादी माँ हमें क्या करना होगा, आप बताओ। दादी माँ उनसे कहती, हमें सारे गांव में चंदा बिटोरना होगा, क्योंकि एक आदमी के पैसा देने से ये काम नहीं होगा। इसके लिए बहुत बड़ा पूजा पाठ करना होगा, ताकि उनके गांव से जितनी भी भूतिया साया है सब हट जाए और बेचारे वो 2 पत्थर बने जीवों को शांति मिले और आज़ादी मिले। सारे गांव वाले कहते, हाँ दादी माँ आप सही कह रही हो, इसके लिए हमें तो बहुत सारे पैसे लगेंगे। कोई बात नहीं दादी माँ, हम लोग तुरंत अभी काम में लग जाते हैं। उनसे दादी माँ कहती कि तुम लोग को चिड़िया के साथ इनका गांव भी तो देखना होगा। वो लोग कहते, दादी माँ जब से ये चिड़िया रानी आई है हम लोगों से तो बातें नहीं कर रही, पर आप इनकी बातें कैसे समझ गई। दादी माँ उन लोगों को बताती कि अरे बच्चों, ये चिड़िया रानी बेजुबान है, ये बोल नहीं सकती। इसने अपने इशारा से मुझे समझा दिया। इसकी हिम्मत देखो, इतनी हिम्मत तो इंसानों में भी नहीं है। ये बोल नहीं सकती, फिर भी दूसरी दुनिया में आई और मदद मांगने के लिए अपने गांव वालों के लिए। तो हमें भी इनका मदद करना फ़र्ज बनता है ना। अब से हम लोग इन चिड़िया को परेशान नहीं होने देंगे। इनके लिए हम लोग दाना रख दिया करेंगे अपने अपने घर के बाहर। सारे गांव वाले कहते हैं, हाँ हाँ दादी माँ, हम लोग खुद गरीब हैं, लेकिन जितना हम लोग खाना फेंक देते हैं, कम से कम उतना हिसाब से खाना पीना खाकर जो भी चावल बचता है हम लोग उसको अपने घर के बाहर रख दें और थोड़ा कटोरी में पानी रख दें, बेचारे बेजुबान जानवर उन्हें पी सकें। सारे गांव वाले एक साथ मिलकर इस बात पे हुंकारी भरते हैं और कहते हैं कि हाँ, ये सब तो बात की बात है, हमें पहले टुन्नी चिड़िया के गांव के मदद करनी होगी। ये लोग बहुत बड़े संकट में हैं। गांव वाले की बातें सुन वो चिड़िया अपनी आंखों में आंसू भर लेती और अंदर ही अंदर बहुत खुश होती है। सारे गांव वाले पैसा इकट्ठा कर टुनटुनी चिड़िया के गांव चल देते हैं। वहाँ जाके वो लोग देखते हैं कि एक कौवा और उसकी पत्नी सच में पत्थर बने पड़े हुए हैं और वो गांव एकदम डरावना भूतिया लग रहा है। तभी वहाँ पूजा पाठ होती और वो लोग अपने गांव में आके ये सारी बात बताने की बात करते हैं। पंडित जी इन लोगों के गांव से पूजा कर रहे थे उन लोगों के गांव में शांति होने के लिए। वो लोग लगातार चिड़िया और कौवा से बात करते हैं, आपको कुछ राहत मिल रही है। वो लोग कोई जवाब नहीं दे पाते, बस आपस में ही एक दूसरे को देखते हैं। गांव वाले बहुत दुखी होते हैं उनकी कष्ट देख के, सोचते हैं ना जाने कितने दिनों से धूप में बरसात में ये लोग एक ही जगह पे रुके हुए हैं। तभी देखते ही देखते उन्हें कोई आहट सुनाई देती और वो लोग देखते हैं कि कल्लू कौवा
और वो चिड़िया रानी धीरे धीरे करके आसमान की ओर उड़ जा रही हैं। वो लोग बहुत खुश हो जाते हैं और अपने गांव में चले जाते हैं। हमें भी सबकी मदद करनी चाहिए। ऐसी कहानी देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट पर बताएं कहानी कैसी लगी।